बड़ा शानदार ट्रैक्टर फोर्ड 3600 बड़े किसानों की पहचान। कितना साफ सुथरा ट्रैक्टर आज भी देख सकते हो। एक साइड से तो सब चीज ओके है, कहीं कोई दिक्कत नहीं, ना कहीं से कोई लीकेज। तो ऊपर से भी सेल्फ स्टार्ट। स्टार्ट करिए सर। लाइक और शेयर करके देखिए, और इससे भी अच्छा ट्रैक्टर दिखाई देगा। कितना अच्छा बड़द भी ले रहे हैं, देख सकते हो आप। 1 लाख रुपए बड़द के लगा चुके हैं व्यापारी। शानदार बड़द है। देखिए लाइट भी और सब कुछ, मीटर भी ओरिजिनल है साथ की, सिर्फ कलर दोबारा हो रहा। देखिए आप, कहीं से लीकेज भी नहीं है। ये नीचे से भी, ये नीचे सब बिल्कुल साफ सुथरा ट्रैक्टर, ना ही कहीं से गड़ा हुआ है। स्टार्ट करिए, स्टार्ट करके दिखाते हैं। ठंडा पड़ रहा हो, बेइज्जती हो जा। नहीं ना, क्या शानदार आवाज है। रेस दे रेस यहाँ खड़ा होगा मैं बता पर ला रहा ये है इनके मालिक आरती। मोदी नगर में खड़ा है बिना गाड़ी मार में। गाँव है ये जमाना। आप बंद कर सकते हो। अच्छी वीडियो लगी तो लाइक और शेयर जरूर करना।